एचपी का मदरबोर्ड कैसे लगाएं, तो सिंपल है, आपको जैसे मदरबोर्ड निकाल लोगे वैसे ही सिंपल आपको मदरबोर्ड लगा देना है। एंड इसके आपको वायर देखनी है, वायर देखना कि कोई वायर दब ना जाए। एंड जैसे स्क्रू आप ओपन करोगे वैसे ही सारे कर लेना है। हीट सिंक पर आपको पेस्ट लगाना है, पेस्ट लगाने के बाद हीट सिंक कर लेना है। एंड इसका स्क्रू आप लगा देना। जैसे स्क्रू लगा दोगे आप, स्क्रू लगाने के बाद आपको सिंपली जैसे ही मदरबोर्ड पूरा लग जाएगा, जैसे ही सिंपल देख सकते हो, यानी रखना है जैसे आप ओपन करोगे वैसे ही आपको मदरबोर्ड सिंपली रख देना है। जैसे आपने ओपन करा होगा वैसे स्क्रू लगा देने हैं, ज़्यादा इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। बस आपको अपने वायर पे ध्यान देना है, जो इसकी चिप होंगी वो लगा देनी है। एंड स्क्रू ध्यान से लगा देना। स्क्रू लगाते ही आपका जो मदरबोर्ड होगा वो ऑन हो जाएगा, यानी जो एक भी वायर नहीं रहनी चाहिए, तो ऐसे आपका ऑन हो जाएगा लैपटॉप।